में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए एक वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। लास्ट वीक मैं सर्च कर रहा था कि कम से कम दाम में अच्छा वायरलेस स्पीकर मुझे कौन सा मिल सकता है। तो इस प्राइस ब्रैकेट में मुझे 700 to 800 प्राइस ब्रैकेट में मुझे एक ब्लूटूथ स्पीकर मिला है जो कि फोटोनिक्स कंपनी की तरफ से दिया गया है। तो हम उसका अनबॉक्सिंग देखेंगे और आपको बताएंगे कि ये स्पीकर कैसा है और आपको ये बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो इस ब्लूटूथ स्पीकर में काफ़ी ऑप्शंस दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है ऑक्सिलरी, जिससे आप वायर अटैच करके इसमें सॉन्ग प्ले कर सकते हैं और आपके कॉल रिसीव भी इसमें किए जा सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन है कि इसमें आप ब्लूटूथ से सॉन्ग प्ले कर सकते हैं, जो कि एक वायरलेस कनेक्टिविटी इसमें दिया गया है। और चौथा ऑप्शन है इसमें मेमोरी कार्ड आप इंस्टॉल करके आप इसमें सॉन्ग्स प्ले कर सकते हैं। तो ये 4 या 5 ऑप्शन है काफ़ी अच्छे इसमें दिए गए हैं और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दी गई है और इसका बेस भी काफ़ी अच्छा है। मैं फीडबैक में देख रहा था अमेज़ॉन के वेबसाइट पे। तो हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और आपको बताएंगे कि ये स्पीकर कैसा है और इसका साउंड प्लेबैक कैसा है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसका अनबॉक्सिंग वीडियो आपके लिए। अमेज़ॉन की तरफ से दिया गया है। अमेज़ॉन का जो रैपर था वो मैंने जस्ट अनरैप किया था और मुझे बॉक्स मिला है। सामने की तरफ फ्रंट की तरफ आप देख पा रहे हैं तो आपको इसका मॉडल नंबर दिख पा रहा है, जो कि फोर्ट्रॉन का P10 ब्लूटूथ स्पीकर है। इसमें आपको सामने की तरफ लोगो मिल रहा है। पीछे की तरफ मैं दिखा दूं तो पीछे की तरफ आप देख पा रहे हैं, पीछे की तरफ आपको स्पेसिफिकेशंस देखने को मिल जाते हैं, जो कि इसका 3 वॉट आउटपुट है, इसमें मेंशन किया गया है। और ब्लूटूथ स्पीकर है ये और प्लेबैक जो टाइमिंग है इसका वो 2 आवर्स दिया गया है। स्पीकर का जो वेट है वो कंपनी प्रोवाइड करती है 170 ग्राम और इसमें काफ़ी ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है। इसमें एलईडी लाइट है का ऑप्शन है, इसमें वायरलेस स्पीकर है का ऑप्शन है, ऑक्स का ऑप्शन है, मेमोरी कार्ड का ऑप्शन है और एफएम रेडियो का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है हमारे लिए बाय करने के लिए स्पीकर के लिए। तो एलईडी लाइट का ऐसा है ना कि अगर आप कोई सरफेस पे रखते हैं तो आप बैक साइड में एक ब्लू कलर की लाइट देखेंगे जो काफ़ी अच्छी लगती है। तो इसका हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं और आपको बता रहे हैं कि किस तरह का है। तो आप देख पा रहे हैं कि ये सील है, तो हम इसका अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। तो सील मैं ब्रोक कर लेता हूँ। ऊपर की तरफ मैंने सील ब्रोक कर लिया है, नीचे की तरफ भी सील ब्रोक कर लेता हूँ। तो हमारा सील ब्रोक हो गया है। फाइनली मैं निकाल लेता हूँ हमारे ब्लूटूथ स्पीकर को। आप देख पा रहे हैं कि ये हमारा ब्लूटूथ स्पीकर है और इसको मैं ओपन करने वाला हूँ। तो देख पा रहे हैं कि ये हमारा ब्लूटूथ स्पीकर है। ये हमारा बॉक्स हम लोग को देखने को मिल जाता है इस तरीके से। तो मैं ब्लूटूथ स्पीकर को निकाल लेता हूँ। तो इस तरीके का मुझे ये ब्लूटूथ स्पीकर देखने को मिल रहा है फोर्ट्रॉन की तरफ से। तो सामने की तरफ इसका ब्रांडिंग दी गई है। चलिए मैं इसको ब्लूटूथ स्पीकर को थोड़ा साइड में रखता हूँ और बॉक्स के कंटेंट्स आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो ये हमारा बॉक्स है। तो हमें ये मैनुअल मिल जाता है इसके अंदर। तो मैनुअल के अंदर इसमें बताया गया है कि आपको कैसे यूज़ करना है। फंक्शन कीज़ है जो कि प्लेबैक और माइक का ऑप्शन और काफ़ी ऑप्शन इसमें दिखाए गए हैं। तो आप इसे पढ़कर यूज़ कर सकते हैं किस तरीके से हम लोग को ये ब्लूटूथ स्पीकर यूज़ करना है। तो ये हमारा बॉक्स का कंटेंट है और इसके अंदर कुछ केबल्स दिए गए हैं फोटोन की तरफ से। तो ये जो केबल है जो कंपनी प्रोवाइड कर रही है, एक ऑक्स केबल प्रोवाइड कर रही है हम लोग को और एक चार्जिंग केबल प्रोवाइड कर रही है जिससे हम हमारे ब्लूटूथ स्पीकर को चार्ज कर सकते हैं। तो हमारे ये बॉक्स के कंटेंट्स है। तो हम इसको साइड में रखते हैं और हमारे ब्लूटूथ स्पीकर की तरफ नज़र डालते हैं। तो ये हमारा ब्लूटूथ स्पीकर है जो कि मैं आपको बता दूं सबसे पहले कि इसका फील कैसा हो रहा है। सबसे पहले तो फील एंड टच में काफ़ी अच्छा दिख रहा है। इसको मैं होल्ड कर रहा हूँ तो ये पूरा मेटल का बना गया है और एक सिल्वर कलर की लाइन इसमें बीच में देखने को मिल जाती है जो काफ़ी शाइन हो रही है और काफ़ी अच्छा फील दे रही है। ऊपर की तरफ हमें स्पीकर का आउटपुट मिलता है और नीचे की तरफ मैं दिखा दूँ तो नीचे की तरफ हमें एक नीचे होल्डर दिया गया है ताकि हम लोग इसको अगर सरफेस पे रखते तो काफ़ी अच्छा होल्ड मिले। तो इस तरह हमें ये ब्लूटूथ स्पीकर देखने को मिल रहा है। तो मैं इसे ऑन करके आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके का ये स्पीकर है।
Power on. Bluetooth mode. Pairing. तो ये ऐसा स्पीकर है, ब्लू कलर की लाइट इसमें देखने को मिल रही है, जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी लाइट है। तो लुक एंड फील में आप देख सकते हैं, देखिए आप देख रहे हैं कि ये ब्लू कलर का बेस हमें मिल रहा है, जो कि अगर आप इसको कोई भी सरफेस पे इसको रखेंगे तो ये काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। तो हम इसका साउंड टेस्ट करते हैं अभी और आपको दिखाते हैं कि किस तरीके का हमको साउंड देखने को मिल जाता है। तो मैंने इसको फाइनली पेयर कर लिया हो मेरे फ़ोन के साथ में, और मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ कि किस तरीके का इसमें साउंड है। बट क्या था, तो हम लोग इसमें प्ले करके देख लेते हैं कि इसकी कैसा आवाज़ है। तो मैं प्ले कर रहा हूँ। Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Con lo mío todo se mueve, la fiesta la llevo en mis genes. Yo soy la reina de los nenes, mi gente no se detiene y aquí nadie se quiere ir. Si el ritmo está en tu cabeza, ahora suéltate y mueve los pies. Me encanta cuando el bajo suena, empezamos a subir de nivel. Toda mi gente se mueve. La fiesta la The club is the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation. Last night you were in my room, leaving it in a taxi. Last night you were in my room, now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. इस तरीके से हम लोग को इसका साउंड आउटपुट देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि एक नॉर्मल रूम के लिए ये ब्लूटूथ स्पीकर काफ़ी अच्छा है। इसमें एफएम रेडियो का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, लेकिन कंपनी प्रोवाइड करती है कि हम लोग को ऑक्स केबल लगाना पड़ेगा एफएम रेडियो के लिए, जो कि एक एंटीना के रूप में यूज़ होगा। तो हम इसमें एफएम भी यूज़ कर सकते हैं, एफएम भी प्ले कर सकते हैं, एफएम का भी ऑप्शन देखने को मिल। इसका साउंड क्वालिटी कैसा है, इसका बिल्ड क्वालिटी तो काफ़ी अच्छा है। तो ये जो ब्लूटूथ स्पीकर है 700 के प्राइस ब्रैकेट में काफ़ी अच्छा ऑप्शन देखने को मिल रहा है। इसका बैक, इसका फ्रंट और इसका इसका एलईडी जो लाइट है नीचे का वो भी अच्छा है। और जो मतलब फोटोन कंपनी वो जापान का है, तो ये कंपनी काफ़ी अच्छा ऑप्शन हम लोग को प्रोवाइड कर रहा है फोटोन की तरफ से, एक वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर। तो अगर आपको लगता है कि ये ब्लूटूथ स्पीकर एक रूम में प्ले करने वाले हो अगर आप, तो ये ब्लूटूथ स्पीकर आपके लिए अच्छा ऑप्शन है एक स्मॉल रूम के लिए, जो कि आप अपने रूम में अगर नॉर्मल आप मूवीज़ देख रहे हो, अगर आप सॉन्ग सुन रहे हो, तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है आपके लिए, आप इसे बाय कर सकते हो। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए।